आंटी बोल रही है इसकी आवाज़ सुना दो, तो थोड़ा सा बजा देते गाइस। आप लोग को पता ही है कि मस्टैंग जीट की आवाज़ 7 बुलेट की बराबर होती है, लेकिन क्या हुआ जब UK0 समरगर सोरो जेसी के साथ मिलने गए और वहां पर उसने अपनी मस्टैंग जीट को लाउड एग्जॉस्ट कर दिया। वहां पर कॉलने वालों का रिएक्शन क्या था आप वो देख लो, लेकिन वो दिखाने से पहले प्लीज़ यार, अगर आपका भी सपना है कि व्लॉगर बनना तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो गाइस आप देख लो। कॉलोनी वाले बाहर आ गए गाइस, सारे कॉलोनी वाले बाहर आ गए।